ये है छत से नज़ारा। बहुत बहुत सुंदर दृश्य। वाह, चारों तरफ खुला खुला दिख रहा है। ये दिख रहा है गार्डन। चारों गोप्रो स्टॉप। दोबारा सिंपल। वाव, क्या नज़ारा, गजब का नज़ारा, गजब का नज़ारा। ये है सिंपल नज़ारा। GoPro turn off. GoPro turn off. GoPro stop capture.
चलो इनके पीछे चलो। हाँ यही है वो जगह यही ना? जगह। हमने उधर से जाना था। हाँ हाँ ये देखो क्या यार इनको। बाहर के से कब जाता हूँ। देखो कल हम यहाँ पे फंसे थे बुरी तरह से, शायद इधर वाले भी फंसे थे। ये देखो ये लोग यार, ये गाड़ियाँ यहाँ पे फंस चुकी है। ये तो ट्रैक्टर की गाड़ी है सर। हैं? हाँ ये कल हम यहीं पे फंसे थे। कल हम भी यहीं फंसे थे भाई। ये कल हम यहाँ पे फंस गए थे बुरी तरह से। और अभी भी देखो ऊपर से नदी आ रही है, लेकिन हैं? हाँ हाँ ये जो है फंसी हुई गाड़ी निकाल रहे हैं। वो ज़्यादा फंस गई उधर वाली। अरे निकल जाएगी, वहाँ देखो कितनी फंस गई है। अरे भाई कल कल तो देखते, कल यहाँ भी था भाई पानी। निकल जाएगी, उसको आइडिया नहीं आ रहा। ओए टूट गया तो दबाना पड़ेगा। हाँ ना ना
इधर रिसेप्शनिस्ट इसका 1086 FPS है। ये इस पे नहीं चलेगा, औरों पे नहीं चलता है। ये है, क्या नाम बताया आपने? नीरज फॉरेस्ट प्राइवेट लिमिटेड है। तो आज हम यहाँ पे विजिट करने आ रखे हैं। तो मुझे यहाँ पे आने का, पहले भी आए थे लेकिन थोड़ा अलग था। और इसमें कितने रूम है? इसमें 18 करीब जी 16 रूम है। 16 रूम है। तो आई थिंक ये प्रॉपर्टी अच्छी है। अच्छा, ओके ओके ओके। तो ऊपर वाले में भी वो है? ऊपर वाले में नहीं, ऊपर वाले से बोतल आएगा। अच्छा, ऊपर वाले से आएगा। यहाँ से आगे थी। ऋषिकेश से कितनी दूर है लगभग लगभग? ऋषिकेश से ये 8 किलो है, 10 किलो। हाँ, 10 किलोमीटर दूर है। ठीक ठाक मेंटेन कर रखी प्रॉपर्टी। ये ऊपर का व्यू है। पूल में लगानी है सिर्फ डुबकी। पूल में ना अभी नहीं अभी नहीं। कल यहाँ आ जाते तो थोड़ा ठीक रहेगा। हाँ हाँ, थोड़ा तो हम बैठ भी जाते हैं। हेलो हेलो जी हाँ हेलो, मैं भी यहाँ आता हूँ, मुझे थोड़ा दूर ग्रेट। बहुत अच्छा। स्विमिंग पूल भी काफ़ी साफ और बिल्कुल जंगल के बीच में है। जंगल के बीच में, और यहाँ पे बैठने के लिए व्यू काफ़ी अच्छा है, बेहतरीन। जी सर। बस शानदार सी जगह है। अच्छा, ये सिलों की नहीं है ना सामने? ये है गंगा नदी। ये सामने ऊपर रोड बन रही है। ये ऋषिकेश वाले रोड है जिससे हम आए। ये नदी शांत बहती हुई, यहाँ से व्यू बहुत सुंदर, पहाड़ों का व्यू। सुंदर सा व्यू। ये जा रही गाड़ी श्रीनगर की तरफ। बेहतरीन व्यू। GoPro स्टॉप कैप्चर। ये है देवप्रयाग, गंगा और यमुना का संगम। मेरे दाईं तरफ से अलकनंदा और बाईं तरफ से गंगा जी आ रही है। यहाँ पे वो दोनों मिलती है। और यहाँ पे यहाँ से वैसे गंगा जी का नाम दिया जाता है इसको। सामने रामकुंड रिसोर्ट है और ऊपर कोई कुछ स्कूल बन रहा है। बहुत ही लोकेशन बहुत सुंदर। यहाँ से गंगा जी का व्यू
GoPro stop capture. GoPro stop capture. GoPro stop capture.